हेलो एवरीवन। आज का हमारा क्वेश्चन है सॉल्व द फॉलोइंग ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम बाय वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन मेथड। तो ये आपको ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम एक दी गई है और आपने इसको सॉल्व करना है बाय वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन मेथड फॉर इनिशियल फिजिबल सॉल्यूशन। तो चलिए शुरू करते हैं सॉल्यूशन। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि क्या ये ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम बैलेंस्ड है या अनबैलेंस्ड है। तो उसके लिए हमने क्या किया, टोटल ऑफ सप्लाई फाइंड कर लिया विच इज़ इक्वल टू 450। इसी तरह से टोटल डिमांड फाइंड कर ली, तो टोटल डिमांड भी क्या आ गई 450। तो यहाँ से क्लियरली हमें पता चल गया कि टोटल सप्लाई इज इक्वल टू टोटल डिमांड। तो इससे क्लियर है कि ये ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम क्या है, बैलेंस्ड ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम है। तो देयरफॉर देयर एग्जिस्ट अ फिजिबल सॉल्यूशन टू द गिवन ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। तो अब हम क्या करेंगे, इनिशियल सॉल्यूशन फाइंड करेंगे बाय यूजिंग वोगल अप्रॉक्सीमेशन मेथड। तो वोगल अप्रॉक्सीमेशन में क्या करते हैं, हम पेनल्टीज फाइंड करते हैं। तो कॉलम के नीचे भी आपने पेनल्टीज लिख लेनी है और रो के साइड में भी पेनल्टीज लिख लेनी है। अब पेनल्टीज फाइंड कैसे करते हैं, तो फर्स्ट पेनल्टीज हम फाइंड कर रहे हैं, हमने हर कॉलम में चेक करना है सबसे छोटा एलिमेंट और उससे बड़ा एलिमेंट। तो जैसे फर्स्ट कॉलम है, फर्स्ट कॉलम में सबसे छोटा एलिमेंट क्या है 14 है और उससे थोड़ा सा बड़ा एलिमेंट क्या है 16 है, स्मॉलेस्ट एंड नेक्स्ट स्मॉलेस्ट। तो 14 और 16 का डिफरेंस क्या आ गया 2। तो ये हमने लिख लिया पेनल्टीज में पैरेंथेसिस में। सेम प्रोसेस कॉलम 2 के लिए, सबसे छोटा एलिमेंट 8 है, नेक्स्ट स्मॉलेस्ट है 20, दोनों का डिफरेंस आ गया 12। इसी तरह से कॉलम 3 में सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट 12, नेक्स्ट स्मॉलेस्ट 16, दोनों का डिफरेंस 4। कॉलम्स सारे हो गए। अब सेम प्रोसेस रोज के लिए, फर्स्ट रो में सबसे छोटा एलिमेंट देखेंगे, सबसे छोटा एलिमेंट क्या है 12 और नेक्स्ट स्मॉलेस्ट 16, दोनों का डिफरेंस क्या आ गया 4। इसी तरह से सेकेंड रो में स्मॉलेस्ट एलिमेंट 8, नेक्स्ट स्मॉलेस्ट 14, दोनों का डिफरेंस 6। और सेम प्रोसेस रो थर्ड में सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट 16, नेक्स्ट स्मॉलेस्ट 24 और डिफरेंस आ गया 8। अब हम क्या करेंगे, सभी पेनल्टीज को चेक करेंगे। तो पेनल्टीज क्या क्या है 2, 12, 4, 4, 6, 8। इन सभी पेनल्टीज में से सबसे बड़ी पेनल्टी को हमने क्या करना है, एरो मार्क कर देना है, दैट इज हमने इस पेनल्टी को सिलेक्ट कर लिया। तो सबसे बड़ी पेनल्टी थी यहाँ पर 12। तो 12 का कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम अब देखेंगे, क्योंकि 12 क्या है, एक कॉलम के कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू है। तो इसके सामने वाला कॉलम आपने देखना है और कॉलम में सबसे छोटी वैल्यू देखेंगे आप। सबसे छोटी वैल्यू, तीन वैल्यूज है हमारे पास 28 एंड 24। तो सबसे छोटी वैल्यू क्या है 8। तो एलोकेशन 8 वाले सेल में होगी। अब एलोकेशन करनी कैसे है, तो एलोकेशन के लिए सेम प्रोसेस है। आप देखेंगे डिमांड कितनी थी 120 और सप्लाई कितनी है 160, दोनों में से मिनिमम हम क्या करेंगे, एलोकेट कर देंगे इस सेल को। तो 160 और 120 में से मिनिमम क्या है 120 है। तो इस सेल को हमने क्या किया 120 वैल्यू एलोकेट कर दी। अब 120 डिमांड में से 120 चले गए, 0 रह गए। इसी तरह से 160 में से 120 चले गए, 40 रह गए। तो अब क्योंकि 0 रह रहे थे कॉलम में, तो बाकी इस कॉलम में जो भी सेल थे उनमें हमने क्या किया, क्रॉस मार्क कर दिया। दैट मीन्स अब इन कॉलम के सेल्स में एलोकेशन पॉसिबल नहीं है। अब हम क्या करेंगे, सेकेंड पेनल्टीज फाइंड करेंगे।
ये जो हमने हाईलाइट कर दिया है कॉलम, दैट मीन्स अब इस कॉलम को हमने यूज़ नहीं करना है पेनल्टीज फाइंड करने में। तो सेकंड पेनल्टीज के लिए सेम प्रोसेस है, कॉलम वाइज सबसे छोटा एलिमेंट एंड नेक्स्ट स्मॉलेस्ट एलिमेंट। तो कॉलम फर्स्ट में कोई भी चेंज नहीं हुआ है, इसलिए पेनल्टी डायरेक्ट लिख सकते हैं हम 2। फिर कॉलम 2, अब इसमें एलोकेशन पॉसिबल नहीं है, या तो सारे सेल्स फिल हो चुके हैं या फिर क्रॉस आउट हो चुके हैं, तो हमने क्या किया, डैश मार्क लगा दिया। कॉलम 3 में कोई भी एलोकेशन अभी नहीं हुई है, तो सेम प्रोसेस फॉलो किया जाएगा, सबसे छोटा एलिमेंट देखेंगे कॉलम में और नेक्स्ट स्मॉलेस्ट, और दोनों का डिफरेंस क्या बन जाएगा, पेनल्टी। तो 16 और 12 का डिफरेंस आ गया 4। इसी तरह से रो 1 में सबसे छोटा एलिमेंट, अब हम 20 वाले सेल को यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें क्रॉस मार्क है, तो आपने स्मॉलेस्ट वैल्यू देखी 12 और नेक्स्ट स्मॉलेस्ट देखी 16, दोनों का डिफरेंस आ गया 4। सेम प्रोसेस सेकेंड रो में 8 वाला सेल ऑक्यूपाइड है, इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं अब, तो नेक्स्ट वैल्यू क्या है स्मॉलेस्ट 14 और उसके बाद है 18, दोनों का डिफरेंस 4, तो पेनल्टी बन गई 4। इसी तरह से रो 3 में स्मॉलेस्ट एलिमेंट 16, 24 एक्सक्लूड कर दिया गया है, क्रॉस मार्क है इसमें, तो नेक्स्ट वैल्यू क्या बची 26, दोनों का डिफरेंस आ गया 10। अब सेकंड पेनल्टीज में से सबसे बड़ी पेनल्टी हमने क्या करनी है, सिलेक्ट करनी है। तो पेनल्टीज क्या क्या है, 2, 4, 4, 4 एंड 10। तो सबसे बड़ी पेनल्टी क्या है, 10 है, और किसके कॉरस्पॉन्डिंग है ये, रो 3 के कॉरस्पॉन्डिंग। तो अब हमें पता चला कि अब एलोकेशन कहाँ होनी है, रो 3 में होनी है। अब रो 3 में जो एलिमेंट्स बच गए हैं वो हैं 16 एंड 26, तो दोनों में से छोटा कौन है, 16। तो 16 वाला जो सेल है जिसकी लोकेशन है 3,3, थर्ड रो थर्ड कॉलम, अब इस सेल में हम क्या करेंगे, एलोकेशन करेंगे। अब एलोकेशन कैसे करनी है, डिमांड है 150 और सप्लाई है 90, दोनों में से मिनिमम वैल्यू क्या होगी, एलोकेट हो जाएगी। तो 90 और 150 का मिनिमम क्या है, 90, तो इस सेल में एलोकेशन हो गई 90 एलोकेशन कर दी, 90 में से 90 चले गए, सप्लाई रह गई 0, और डिमांड 150 में से 90 चले गए, हमारे पास रह गए 60। तो अब 90 में से 90 चले गए थे, तो रो 3 में पूरी की पूरी सप्लाई एग्जॉस्ट हो चुकी है, तो हम क्या करेंगे, इसके सामने जो बाकी सेल्स बच रहे थे वहाँ क्रॉस मार्क लगा देंगे। तो 26 वाला जो सेल था इसमें क्या किया हमने, क्रॉस मार्क लगा दिया। इसी तरह से थर्ड पेनल्टीज फाइंड करनी है, तो जो कॉलम्स रो सेल्स हाईलाइट हो चुके हैं उनको यूज़ नहीं किया जा सकता है अब। तो अब हमारे पास कॉलम में देखेंगे सबसे छोटा एलिमेंट फर्स्ट कॉलम में 14 और नेक्स्ट क्या बचा 16, दोनों का डिफरेंस फिर से क्या आ गया 2। सेकंड कॉलम या तो फिल्ड है या क्रॉस्ड आउट है, तो फिर से डैश अप्लाई कर दिया। फिर कॉलम 3 में 2 सेल्स बच रहे थे हमारे पास 12 और 18, दोनों का डिफरेंस आ गया 6। इसी तरह से नेक्स्ट में रोज में चेक करेंगे, तो रो में हमारे पास 2 सेल्स हैं 12 एंड 16, दोनों का डिफरेंस आ गया 4। रो सेकेंड में 14 और उससे बड़ा एलिमेंट 18, दोनों का डिफरेंस आ गया 4। रो 3 पूरी की पूरी यूज्ड हो चुकी थी, तो इसलिए हमने क्या किया, डैश लिख दिया। अब थर्ड पेनल्टीज में से सबसे बड़ी पेनल्टी क्या है, 6 है। 6 के नीचे हमने क्या किया, एरो मार्क लगा दिया, दैट मीन्स कॉलम 3 में एलोकेशन होनी है। कॉलम 3 में हमारे पास 2 सेल्स हैं 12 एंड 18, तो सबसे छोटी वैल्यू वाला सेल है 12। अब इसमें एलोकेशन हो सकती है 60 या फिर 200, तो दोनों में से छोटी वैल्यू क्या है 60 थी, तो हमने 60 इस सेल को क्या किया, एलोकेट कर दिया, और 60 में से 60 यूज़ हो गए, तो डिमांड रह गई 0,
और 200 में से 60 यूज़ हो गए तो हमारे पास सप्लाई रह गई 140। अब क्योंकि कॉलम में डिमांड 0 हो चुकी है तो हमने क्या किया, जो बाकी सेल्स बच रहे थे तो 18 वाले सेल में हमने क्या किया, क्रॉस मार्क लगा दिया। तो अब हम 3 पेनल्टीज फाइंड कर चुके हैं। 4th पेनल्टी फाइंड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास टेबल में सिर्फ 2 सेल्स हैं विदाउट एलोकेशन। अब फर्स्ट कॉलम की बात करें तो फर्स्ट कॉलम में सबसे छोटा एलिमेंट क्या है, 14 है। तो 14 ही हम क्या कर सकते हैं, इस सेल में एलोकेशन कर सकते हैं सबसे पहले। तो 14 वाले सेल में आप ध्यान से देखेंगे तो इसके सामने हमारे पास सप्लाई है 40 और डिमांड है 180। दोनों में से मिनिमम वैल्यू क्या है, 40 है। तो इस सेल में हम वैल्यू भर देंगे 40। अब वैल्यू हमने क्या की, 40 भर दी। तो 180 में से 40 चले गए, डिमांड रह गई 140 और सप्लाई 40 में से 40 यूज़ हो गई तो सप्लाई रह गई 0। अब पूरे टेबल में हमारे पास सिर्फ एक सेल बच रहा है 16, दैट इज एट लोकेशन 1,1, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। अब इस सेल में एलोकेशन होनी है तो सामने डिमांड है 140 एंड सप्लाई भी क्या है, 140 है। तो हम इस सेल में क्या एलोकेट कर देंगे, 140 वैल्यू। तो इस तरह से पूरे के पूरे टेबल में या तो एलोकेशन हो चुकी है या फिर सेल्स क्रॉस्ड आउट हो चुके हैं। तो अब हम क्या फाइंड करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट फाइंड करने का सेम प्रोसेस है। एक सेल में जो वैल्यूज़ अपीयर हो रही हैं, जो एलोकेशंस हुई हैं, उनको हम क्या करते हैं, आपस में मल्टीप्लाई करते हैं और बाकी सेल्स की वैल्यूज़ के साथ ऐड करते चले जाते हैं। तो फर्स्ट में 16 और 140 था तो इन दोनों का प्रोडक्ट करेंगे और ऐड कर देंगे नेक्स्ट सेल की वैल्यूज़ में। तो ये क्या गया हमारे पास, 16 इंटू 140। अब नेक्स्ट एलोकेशन कहाँ है, 12 एंड 60। तो प्लस 12 इंटू 60, फिर प्लस 14 इंटू 40, फिर प्लस 8 इंटू 120, फिर प्लस 16 इंटू 90। इसको सॉल्व कर कर हमारे पास क्या आया, ₹5,920। तो इस तरह से हमने क्या किया, बाय यूजिंग वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन मेथड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट फाइंड कर ली।